हाय दोस्तों, गुड आफ्टरनून, जय जगन्नाथ। लंच टाइम लंच कर लंच करके लेट हो तक बाहर कम अच्छे देखो भेंडी आलू तरकारी कलरा भजा पिज भात पापड़ लेंबू छेना दड़ा यही कहीं काटी मास चलते संडे थी भी नन भेज क्या गोटे सप्ताह पर क्या आर संडे क्या आए काटी मास चलते खाया ठीक ना गोटे दिन रहा 5 दिन कौन खाया भेजिटेरियन पूरा कलरा आलू देह बहुत भल भेंडी आलू तरकारी भात पापड़ ये सब खाया लंच टाइम बुलाबुली कर रात 8 आसले नाइट में व्यवस्था आप कौन खाइला लंच संडे नॉनवेज तो खाई भेज आइटम काटी मास चलती समझ जानवे और जो मोबाइल व्यस्त अच्छे खाऊँ ओडिशा मिक्सर पैकेट आनी ओडिया दुकान देखते ओडिया मिक्सर ओडिया दुकान अच्छी नहीं मिक्सर देखते लिखा है ना चेना ओडिया दुकान अच्छी दुकान सकाल जाइए भल मुना भाई बोलते दुकान लंच टाइम शाकाहारी वेजिटेरियन पूरा ओके दोस्तों ओके बाय।